मोइनुद्दीन चतुर्वेदी चैनल में आप लोगों का स्वागत है, इस्तकबाल है। दोस्तों, आज का मौजू, आज का टॉपिक, आज का विषय है सर्दी जुकाम खांसी गैस के बारे में। मैं हकीम मोइनुद्दीन चतुर्वेदी अबू हनीफा शिफा खाना से बोल रहा हूँ। आइए सबसे पहले हमारे मोबाइल नंबर को नोट कीजिएगा। मोबाइल नंबर 95 650 26 882 है। दूसरा मोबाइल नंबर है 63 94 72 55 85 है। आइए, आज लोग परेशान हैं जुकाम खांसी बुखार गैस से। आपको क्या करना है? सबसे पहले जो है आपको सौंफ लेना है और उसके बराबर अजवाइन लेना है। 50 ग्राम सौंफ लेना है, 50 ग्राम अजवाइन लेना है, यानी मिकदार के हिसाब से आपको जो है 1 चम्मच सौंफ लेना है, 1 चम्मच अजवाइन लेना है, उसमें थोड़ा सा दालचीनी डालना है। तीनों को मिक्स कीजिएगा। 1 लीटर पानी आप उसको जो है रखिएगा स्टोव पर। दालचीनी सौंफ अजवाइन तीनों को उबलने दीजिएगा। पानी जब उबल जाए, काढ़ा आपका तैयार हो गया। उसके बाद जब वो ठंड हो जाए उतार लें। उतारने के बाद एक शीशी में डाल दें। सुबह शाम आप जो है उसको पीजिएगा। जुकाम खांसी गैस बुखार तमाम चीज़ में मुफीद लाभकारी है। दूसरा नुस्खा मैं आपको बताता हूँ। आज लोग चाय पीते हैं, शौक़ से पीते हैं। कोई काली चाय, कोई सुलेमानी चाय, कोई नागौरी चाय पीता है। लेकिन मैं एक नुस्खा बता रहा हूँ, एक टिप्स आप लोगों को बता रहा हूँ कि आम के आम गुठलियों के दाम आपको हो जाएगा। आपको क्या करना है? 10 आदमी को चाय बनाना है। सबसे पहले 1 लीटर पानी लीजिएगा। 1 लीटर पानी आप चूल्हे पर यानी स्टोव पर रखिएगा। उसमें गुड़ डालिएगा, सौंफ डालिएगा, अजवाइन मिलाइएगा, हल्दी डालिएगा, सेंधा नमक डालिएगा थोड़ा सा। उसके बाद तुलसी का पत्ता डालिएगा, कलौंजी भी डालिएगा। कलौंजी के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमाम बीमारियों में शिफा है मौत के अलावा। उसके बाद में काली मिर्च अदरक डालिएगा और चाय आपका तैयार हो। 10 आदमी चाय पी सकते हैं। सुबह शाम ऐसा अगर आप पीजिएगा तो तमाम बीमारियों में लाभकारी मुफीद है।